लोग ये देखिए भाई पप्पी कैसे हंस रहे हैं बेचारे भाई गरीब पप्पी पे। ये देखिए कैसे भाई मंकी को मार रहे हैं भाई। ये देखिए सारे पप्पी इस मंकी पर हंस रहे हैं और आदमी कैसे इसे काम करवा रहा है भाई। इसके लिए 1 लाख तो बनता है। ये देखिए कितना मेहनत कर रहा है भाई। ये देखिए भाई के और पढ़ भी रहा है, इसके लिए 1 लाख तो बनता है। ये देखिए हार्ड वर्क कर रहा है तो भाई इसका सिलेक्शन हो गया, इसके लिए 1 लाख तो बनता है। ये देखिए सभी लोग इसको देखकर हैरान हो गए भाई। इसके लिए 1 लाख सब्सक्राइब तो बनता है।